एक छोटा सा झींगा गोली से भी तेज आवाज कर सकता है। यकीन नहीं आता, इसे कहते हैं पिस्टल श्रिम्प। ये समुद्र का छोटा सा जीव है, लेकिन इसकी एक पंजा इतनी तेजी से बंद होता है कि पानी में 218 डेसिबल की तेज आवाज होती है। ये आवाज इतनी तेज है कि पास के छोटे जीव बेहोश हो जाते हैं। इस झटके से पानी में एक छोटा सा बबल बनता है, जिसकी गर्मी सूरज की सतह जितनी होती है, लगभग 4800 डिग्री। ये दुनिया के सबसे तेज और खतरनाक पंजों में से एक है, और वो भी 1 सेंटीमीटर के जीव के पास। सोचिए, इतनी ताकत, इतना शोर, इतने छोटे जीव में। ऐसे ही अजीब और जबरदस्त साइंस फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करना।